आज ये ट्रैक्टर अपना है वो। मैंने आज तक लोगों को ट्रैक्टर में घूमते हुए देखा है, कभी बैठी नहीं, घूमी नहीं। मुझे भी जाना है। हाँ तो अभी अपने ट्रैक्टर से ही तो जाना है। अरे साइली, वो मेरे बंटर लो ने पार्टी विटी रखी है, बोल दूं ना कि तू आएगी। मैं जानती हूँ तुम्हारी पार्टी में क्या क्या होता है। मुझे कहीं नहीं जाना, तुम्हें जहाँ जाना है जाओ। अरे काय को भाव खा रही है, क्या दिक्कत है? वहाँ जाकर दारू पियोगे, फिर सवाल जवाब होगा और मुझे ही डांट पड़ेगी।